राजा और सोने की चिड़िया। एक बार एक शिकारी ने एक सुनहरा पक्षी पकड़ा, लेकिन राजा के डर से उसे महल में ले आया। उसने राजा से कहा, महाराज, यह पक्षी सोने के अंडे दे सकता है। राजा खुश हुआ। उसके सेवकों ने राजा से कहा, महाराज, शिकारी ने आपको मूर्ख बनाया है। इसलिए राजा ने अपने सेवकों से पक्षी को जंगल में मुक्त करने के लिए कहा। पक्षी ने सोचा कि यह राज्य मूर्खों से भरा है। शिकारी जानता था कि यह सुनहरे अंडे दे सकता है, लेकिन उसने उसे राजा को उपहार में दे दिया। राजा ने अपने सेवकों की बात सुनी और उन्हें इसे मुक्त करने के लिए कहा। नैतिक। सच्चाई जानने के बाद ही कोई निर्णय लें।